दोस्तों आज चालाकू का इम्तिहान मैं ले रहा हूँ और चालाकू को बार बार मैं अपने हैंड से उड़ाता हूँ ताकि वो दूर जाके बैठे और उसको आवाज़ देने पर मेरे पास आता है कि नहीं आता। जबकि मैंने बाजीगर को उड़ाया तो वो वापस मेरे पास आ गया है। अभी मैंने चालाकू को उड़ाया तो वो दूर जाके बैठा हुआ है। अभी उसको बुला रहा हूँ कि चालाकू मेरे पास आ जाओ। तो चालाकू बार बार आने की ट्राई करता है और उड़कर मेरे पास आके बैठ जाता है, जबकि डर के बाजीगर उड़कर दूर जाता है और फिर वापस आके बैठ जाता है। तो अभी जो है ना, जो बादशाह और चालाकू है, इन दोनों को मैं ट्रेन कर रहा हूँ अच्छी तरह से, ताकि इसको जहाँ भी उड़ाऊँ ये उड़कर मेरे पास ही आए।